Assalamualaikum students, I welcome you all in biology class. Students, in previous lecture, I have discussed with you a topic, temperate deciduous forests from some major ecosystem, chapter number 26. This topic was basically from division of terrestrial ecosystem, and it was related to forest ecosystem. And today I am going to discuss a second category of forest ecosystem, which is coniferous alpine and boreal forests. In Pakistan, these forests are located in Upper Kagan, Deep, Chillas, Malam Jabba, in Swat Valley. While their worldwide distribution is in Eurasia. Eurasia means it stretches across the Europe and Asia and North America, Canada, south of the tundra. Students, ek short question aata hai, what is taiga? Taiga is basically northern coniferous forests are called taiga. These are evergreen forests which are present in northernmost areas. These are coniferous forests. And northern coniferous forests are called taiga. Conditions in taiga are harsher than those in temperate deciduous forest because there is more colder temperature than temperate. The winters are longer and colder and prolonged, and the growing season is shorter because growing season involves some warmness, and as there is prolonged winter season, so their winter season is shorter. A few months of warm weather are too short to allow trees the luxurious growth of growing season. Alpine forests, boreal forests. These are two types of forests which are located in taiga. As a result, evergreen coniferous trees populate this type of forest almost entirely with small waxy needles. Waxy needles are basically leaves. Coniferous forest को coniferous इसीलिए बोलते हैं, इनके दो important characteristics होते हैं. पहला characteristic क्या है? Their waxy needles. इनमें क्या मौजूद होती हैं? Waxy needles मौजूद होती हैं. This is first characteristic of coniferous forest. And second characteristic is their cones. They don't make flowers. They have cones. तो ये दो करैक्टरिस्टिक्स हैं जिनकी वजह से कोनीफेरस फॉरेस्ट जो है वो मशहूर हैं, इनकी नीडल्स की वजह से, यानी इनके लीव्स नहीं बल्कि नीडल्स होती हैं, और इनकी कोन्स की वजह से. द वैक्सी कोटिंग एंड स्मॉल सरफेस एरिया ऑफ द नीडल्स रिड्यूस वाटर लॉस बाय इवेपोरेशन ड्यूरिंग कोल्ड मंथ्स. क्योंकि कोल्ड टेम्परेचर होगा तो उस वक्त भी इनको वाटर लॉस स्कैर्सिटी का सामना करना पड़ सकता है, तो इसलिए इनकी जो लीव्स होते हैं, लीव्स की शेप ऐसी हो जाती है नीडल लाइफ, जिस वजह से उनको नीडल्स बोलते हैं. और दूसरे नंबर के वो वैक्सी कोटिंग उनके भी मौजूद होती है ताकि एवेपोरेटिव लॉस ऑफ वाटर से बचा जा सके. एंड लीव्स रिमेन ऑन द ट्रीज ईयर अराउंड. और पूरा साल लीव्स जो होंगे वो दरख्त के ऊपर लगे रहेंगे, इसीलिए हम बोलते हैं कि एवरग्रीन प्लांट्स हैं. तो टाइगा में एवरग्रीन प्लांट्स, एवरग्रीन ट्रीज जो होते हैं वो. Coniferous forests located at high altitude are called alpine, while coniferous forests located at high latitude are called as boreal. इसका difference आता है, जो specifically जो northern जो आपके पास taiga है वो boreal forest उनको ही हम बोलते हैं. तो जो high altitude पे मौजूद होंगे उनको alpine बोलते हैं, और latitude पे मौजूद होते हैं उनको boreal बोलते हैं. और last time मैंने आपको altitude और latitude का difference बताया था कि altitude क्या होता है, कि अगर हम अपने ग्लोब की इस तरीके से उसकी स्टडी करें, उसको डिवीजन करें, उसको अगर हम डिग्रीज की फॉर्म में अगर हम उसको शो करें, और हॉरिजॉन्टली अगर ग्लोब के इर्द गिर्द हम ड्रा करके हॉरिजॉन्टली उसकी डिस्क्रिप्शन दें, उसकी हम साउथ से नॉर्थ तक की, तो वो लैटिट्यूड होता है. और अगर हम वर्टिकली नॉर्थ टू साउथ उसकी डिस्क्रिप्शन दें तो वो एल्टीट्यूड होता है. तो एल्टीट्यूड पे यानी हाइट्स पर जो मौजूद होगा, यानी हम कह सकते हैं कि जो रॉक्स के ऊपर मौजूद होते हैं फॉरेस्ट वो अल्पाइन फॉरेस्ट होते हैं, और लैटिट्यूड जो होंगे जो उसकी बॉटम होगी उसमें जो मौजूद होंगे वो बोरियल फॉरेस्ट होंगे. स्टूडेंट्स, ये बोर्ड का क्वेश्चन है,
जो ये आता है डिफरेंस बिटवीन अल्पाइन एंड बोरियल फॉरेस्ट, तो आपने दोनों को बताना है कि दीज टू आर कोनीफेरस फॉरेस्ट लोकेटेड एट हाई एल्टीट्यूड एंड एटीट्यूड. द स्मॉल नीडल्स इट मीन्स द लीव्स एंड पिरामिडल शेप ऑफ द कोनीफर्स. पिरामिडल शेप क्यों है कोनीफर्स की, क्योंकि कोनीफर्स जो हैं ये इनकी शेप इसी तरह से होती है, ऐसे कोनिकल शेप के होते हैं ये इस तरह से. तो इनकी ये जो कोनीफिरस शेप है, इनकी इस कोनीफिरस कोनिकल शेप की वजह से इनको कोनिकल कोनीफिरस फॉरेस्ट बोला जाता है. तो ये शेप इनकी जो होती है, इट अलाउज देम टू शेड हैवी स्नो, ताकि जितनी भी स्नो फॉल होगी वो स्नो इनकी कैनोपी पे पड़ेगी और इनकी कैनोपी से यहीं से ही नीचे वो गिर जाएगी, स्नो इनको अफेक्ट नहीं करेगी. तो ये इनकी कैनोपी की शेप जो है वो कोनिकल होती है. विंटर इज चैलेंज नॉट ओनली फॉर द ट्रीज बट ऑल्सो फॉर एनिमल सच एज दिस स्नो शू हेयर. इस डायग्राम में यहाँ पर इसमें ये स्नो शू हेयर दिखाया है. स्नो शू हेयर जो होता है ये इस एरिया का कोनीफिरस जो एरियाज होते हैं इनका, जैसे फॉर एग्जांपल अमेरिका है तो इस एरिया का ये बहुत नॉर्थ नॉर्दर्न जो बेसिकली अमेरिका है उसका ये नेटिव डेबिट है. इसको स्नो शू इसलिए बोलते हैं कि इसका जो हाइंड लिम्ब होता है ना तो उसके साथ जो पाँव इसका लगा होता है, यानी इसका हाइंड फीट वो लार्जर साइज का होता है. स्नो को स्नो में इसको वो धंसने नहीं देता इस वजह से. तो ये स्नो शू हेयर इसका प्रीडेटर है बॉबकैट जो वहां पर मौजूद होती है. बहुत डोमिनेंट होती है बॉबकैट वहां पर. एंड द हेयर इज आल्सो प्रे फॉर द ग्रेट होम आउल. और इस हेयर जो है ये इसका प्रीडेटर होम आउल भी होता है. तो ये इन सबको भी यहाँ का एनवायरनमेंट अफेक्ट करता है. ऐसा नहीं है कि जस्ट प्लांट्स को ही अफेक्ट करता है, बाकी सारे एनिमल्स जो हैं उनको भी यहाँ का एनवायरनमेंट जो है अफेक्ट करता है. टाइगर एनिमल्स फेस डिमिनिश्ड फूड सप्लाई. टाइगर जो एरिया के जो एनिमल्स होते हैं उनको फेस करना पड़ता है फूड सप्लाई जो होती है वो कम हो जाती है. बट इंक्रीज एनर्जी रिक्वायरमेंट्स ड्यूरिंग सब फ्रीजिंग वेदर. जिस वक्त सब फ्रीजिंग वेदर होता है उस वक्त इन एनिमल्स को, टाइगर में जो एनिमल्स यहाँ पर जो मौजूद होंगे उनको बेसिकली सामना करना पड़ जाता है डिमिश्ड फूड सप्लाई का और इंक्रीज एनर्जी रिक्वायरमेंट्स का. ये वहाँ की मेन प्रॉब्लम होती है विंटर सीजन. स्नो कवर एंड टेम्परेचर. स्नो कवर और टेम्परेचर जो है वो उसकी क्या कंडीशन है. देर इज कॉन्स्टेंट कवर ऑफ स्नो कैरेक्टराइज बाई लॉन्ग स्वीयर विंटर. टेम्परेचर में भी बिलो फ्रीजिंग पॉइंट अप टू 10 डिग्री सेंटीग्रेड. स्टूडेंट्स इसके टेम्परेचर हर एक इकोसिस्टम का टेम्परेचर, इनकी एनिमल और प्लांट लाइफ, ह्यूमन इम्पैक्ट, ये शॉर्ट क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट होती है. एनिमल एंड प्लांट लाइफ बिकॉज ऑफ इट्स हार्श क्लाइमेट. यहाँ का क्लाइमेट क्योंकि काफ़ी हार्शर होता है इस वजह से यहाँ पर क्या है, द डाइवर्सिटी ऑफ द लाइफ इज मच लो. जो बायोडाइवर्सिटी है यहाँ की वो बहुत ज़्यादा रिच नहीं है. वो कुछ वही जो स्पेसिफिक कॉमन ऑर्गेनिजम्स हैं वही वाले यहाँ पर वही मौजूद होंगे. लार्ज मैमल्स बाइसन्स वुल्फ ब्लैक बेयर डेयर मार्कोपोलो शीप एंड स्मॉलर एनिमल्स सच एज स्मॉल कश्मीर फ्लाइंग स्क्विरल स्नो शू हेयर वुल्वराइन. ये वुल्वराइन जो है ये बियर है. क्रॉस बिल्स ये बर्ड है वहाँ का आर प्रेजेंट. प्लांट्स लाइक पाइनस विलिशियाना. जितने भी कोनीफर्स हैं कोनीफर्स में पाइनस की जितनी भी स्पीशीज हैं वो सारी कोनीफर्स हैं. तो पाइन्स जो हैं वो सारे यहाँ पे कॉमन है. पाइनस विलिशियाना, पाइनस रॉकबर्जी, एबिस पिंटो, पाइसिया स्मिथियाना, सिड्रस ड्यूडारा. सिड्रस ड्यूडारा जो है इसको इसको कॉमनली हम देवदार बोलते हैं. ये हमारे एरिया में भी ये बहुत कॉमन है. हमारा एरिया मतलब पाकिस्तान के जो कोनीफिरस फॉरेस्ट है उनकी बात होती है. ह्यूमन इम्पैक्ट ड्यू टू सिवेरिटी ऑफ द क्लाइमेट एंड रिमोटनेस. रिमोटनेस मतलब दूर होते हैं ये. मोस्ट ऑफ द कोनीफिरस फॉरेस्ट रिमेन्स अनडिस्टर्ब. अक्सर कोनीफिरस फॉरेस्ट जो है वो अनडिस्टर्ब है. These forests are major source of lumber for construction. So forests have been cleared in the world. It means they have human impact on the basis of deforestation. Desert ecosystem. Ab second ecosystem jo hai terrestrial ecosystem mein pehle humne forest ecosystem kar liya, ab hum desert ecosystem kar rahe hain. In Pakistan you can find the desert ecosystem in western Punjab.
such as Mianwali and Dhakkar, where it is known as Thal. In southern Punjab, areas like Fort Abbas, Bahawalnagar, Yazman, Bahawalpur, Cholistan, Khanpur, and Rahim Yar Khan also have desert. And in Sindh, this desert ecosystem is called as Thar. So students, Thal or Thar ka difference aata hota hai. To Thal aapne batana hai ke Mianwali aur Dhakkar wala, yani jo hai western Punjab. Western Punjab mein jo desert hai, वो थल कहलाते हैं, फॉर एग्जाम्पल मियांवाली और भक्कर, और सिंध में जो डेजर्ट है उसको थर बोलते हैं. तो ये आपने ये याद रखते हैं. दीज बायोम्स आर फाउंड ऑन एवरी कॉन्टिनेंट, ओपन अराउंड 20 to 30 नॉर्थ. इनके आपने याद रखनी है इसकी लोकेशन, कि ये किस किस तरह से इनकी इसकी डिस्ट्रीब्यूशन इसकी कैसे यहाँ पर मौजूद है. Okay, these biomes are found in, on every continent, often around a worldwide distribution hai, often around 20 to 30 north and south latitude, and also in rain shadows of major mountain ranges. Desert includes a variety of environments. At one extreme are certain areas of Sahara or Kyle, where it virtually never rains and there is no vegetation at all. Sahara desert mein वहाँ पर रेनफॉल नहीं है और कोई वेजिटेशन भी नहीं है. कुछ एरियाज ऐसे होते हैं डेजर्ट में, जैसे सहारा का हम बता रहे हैं, तो उनमें रेनफॉल नहीं होता और वो कम्प्लीटली बैरन एरिया होते हैं. द मोर कॉमन डेजर्ट्स हाउएवर आर कैरेक्टराइज्ड बाय वाइडली स्प्रेड वेजिटेशन एंड लार्ज एरियाज ऑफ बेयर ग्राउंड. अक्सर ऐसे होते हैं कि जहाँ पर वेजिटेशन होती है जो इर्द गिर्द दूर दूर थोड़ी थोड़ी स्प्रेडिंग हुई भी होती है उसकी, और दरमियान दरमियान में डेजर्ट होता है. दरमियान में ऐसी जगह होती हैं कि जहाँ पर वेजिटेशन नहीं होती है, और पैचेस की फॉर्म में कुछ कुछ जगहों पर वेजिटेशन होती है, कुछ जगह बिल्कुल ही इस तरह से होती हैं जैसे ये सैंड ड्यून्स आपको नजर आ रहे हैं, जहाँ पर वेजिटेशन बिल्कुल ही नहीं होती. रेनफॉल कितना होता है? रेनफॉल इज लेस देन 25 to 50 सेंटीमीटर, और यू कैन से 10 to 20 इंचज, और नॉट एट ऑल. प्लांट लाइक द प्लांट्स आर ऑफन स्पेस्ड इवनली एज इफ प्लांटेड बाय हैंड. Frequently, the perennial plants are bushes or cacti with large shallow root system. इनका root system जो desert के plants होते हैं, ये इनका एक distinguishing feature होता है कि इनका root system deeper जाता है या shallow होता है. बहुत यानी कि superficial root system नहीं होता है. इनकी roots जो होती हैं उन्होंने soil में जो ज़्यादा persistent होगा, ज़्यादा अच्छे तरीके से grow कर रहा होगा, उसका root system उतना ही deep होगा ताकि मैक्सिमम वाटर की एब्जॉर्प्शन रूट्स कर सके. पेरिनियल प्लांट्स जो होते हैं वो कौन से होते हैं? बाइनियल होते हैं, कि जिनका ये सीजन के अकॉर्डिंग होता है. ये हम एनुअल बोलते हैं प्लांट्स को, बाइनियल बोलते हैं, पेरिनियल बोलते हैं. एनुअल होते हैं कि जिनका जो ग्रोइंग सीजन होता है, जिनका जो लाइफ साइकिल होता है वो 1 ईयर का होता है. जिनका टू ईयर का उनको बाइनियल, और जिनका 2 से ज़्यादा का हो वो पेरिनियल प्लांट्स होते हैं. प्लांट्स आर कवर्ड विद द वाटर प्रूफ वैक्सी कोटिंग or prevent evaporation of precious water. These are adaptation for desert plants. It's an important short question. Water is stored in thick stem of cacti and other succulents. Succulents इसलिए बोलते हैं क्योंकि इनमें ability होती है कि ये इनके पास कुछ ऐसे organs होते हैं, ऐसे glands आप कह रहे हैं, इनके पास water storing organs होते हैं, तो इस वजह से इनको सकुलेंट्स बोलते हैं कि ये वाटर को स्टोर कर लेते हैं. तो जितने भी डेजर्ट के प्लांट जो वाटर को स्टोर करने की एबिलिटी रखते हैं वो सकुलेंट्स होते हैं. कैक्टाई भी एक सकुलेंट है. डेजर्ट प्लांट्स कंजर्व वाटर इन अ वैरायटी ऑफ वेज. कैक्टाई एंड यूफोर्बिया हैव फ्लैशी स्टेम्स इन विच वाटर इज स्टोर्ड फॉर यूज ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ द ड्राउट. कैक्टाई और यूफोर्बिया ये दो इम्पॉर्टेंट प्लांट्स हैं डेजर्ट इकोसिस्टम के. ये सम कॉमन डेजर्ट इकोसिस्टम के जो प्लांट्स हैं वो नजर आ रहे हैं. ये कैक्टस नजर आ रहा है आप लोगों को. एनिमल लाइफ लाइक प्लांट्स, एनिमल्स आर आल्सो स्पेशली अडॉप्टेड टू सर्वाइव ऑन लिटिल वाटर. मोस्ट डेजर्ट्स अपीयर टू बी ऑलमोस्ट कम्प्लीटली डिवॉइड ऑफ एनिमल लाइफ. कुछ डेजर्ट्स में बिल्कुल ही एनिमल लाइफ नहीं है ड्यूरिंग द डे, बिकॉज द एनिमल्स सीक रिलीफ फ्रॉम द सन एंड द हीट इन द कूल अंडरग्राउंड बरोस. In the dark, when desert cool down, horned lizards, snakes, and other reptiles emerge to feed, as do mammals such as kangaroo rat and birds such as burrowing owl.
तो इसमें जो एनिमल लाइफ है उनकी ये सारी आपने याद कर लेनी है। और एनिमल्स जब सनी डे होता है, मिड डे होता है स्पेशली, या जो डे टाइम होता है उसमें, क्योंकि सनरेज जो होती है वो बहुत ज्यादा होती है, इसलिए वो अपने घरों में चले जाते हैं और डार्कर पीरियड में शाम के वक्त और रात के वक्त निकल आते हैं। मोस्ट ऑफ द स्मॉलर एनिमल्स सर्वाइव विदाउट इवर ड्रिंकिंग एट ऑल, गेटिंग ऑल द वाटर दे नीड फ्रॉम देयर फूड एंड वाटर प्रोड्यूस ड्यूरिंग द सेलुलर रेस्पिरेशन इन देयर टिश्यू। स्टूडेंट्स ये वाली अडाप्टेशन आपने यहाँ के एनिमल्स की पहले भी पढ़ी है, डीआईट आपने वहाँ पर डिस्कस किया था कि बहुत सारे जो डेजर्ट प्लांट्स प्लांट्स होते हैं वो रिच ऑफ उनके जो सीड्स होते हैं, उनके सीड्स में कार्बोहाइड्रेट्स जो होते हैं वो मौजूद होते हैं, तो अक्सर डेजर्ट एनिमल्स इस तरह के प्लांट्स को खाते हैं और उसमें वो उसको खाएंगे और उसको खा के वो अपने मेटाबोलिकली वाटर जो है वो प्रोड्यूस कर लेते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स के मेटाबोलिज्म से वाटर प्रोड्यूस होते हैं, फिर वाटर प्रोड्यूस कर लेते हैं। Large animals such as desert bighorn sheep and camel are dependent on the permanent water holes during the dry storms of the year. तो वहाँ पर जो water holes होंगे उनमें जो थोड़ा बहुत पानी होगा वो उसी पर ही depend है। Human impact, while human activities are reducing the extent of many biomes, they are causing the spread of the deserts, a process called desertification. Human impact का यहाँ पर हम इस जो ये वाला हमारा इकोसिस्टम होता है डेजर्ट इकोसिस्टम, इस पे ह्यूमन इम्पैक्ट इस तरह से है कि ह्यूमंस इस इकोसिस्टम में इंक्रीज का सबब बन रहे हैं, यानी डिजर्टिफिकेशन का। डिजर्टिफिकेशन होता है कि किसी भी एरिया का, लैंड का, जो पहले ग्रो करने वाली हो, कल्टीवेटेड एरिया हो, या वहाँ पर पहले से कोई वेजिटेशन होती हो, वहाँ पर कोई भी लाइफ हो, उस पॉपुलेटेड एरिया का डेजर्ट में कन्वर्ट हो जाना। A dramatic example, और इसकी एग्जाम्पल जो है वो यहाँ पर डिस्कस की गई है, जैसे फॉर एग्जाम्पल साहिल विच बॉर्डर्स द सदर्न एज ऑफ द सहारा डेजर्ट इन अफ्रीका। अफ्रीका का जो सदर्न एज है, सहारा डेजर्ट का जो सदर्न एज है वो फॉर एग्जाम्पल ये साहिल, ये वो जो सदर्न एज जो है जिसका ये नाम था साहिल, 25 years of the below average rainfall coupled with rapid growth of the human population have caused a steady southward spread of the desert. तो ये साहिल ये जो है इस एरिया में, पहले ये वाला एरिया डेजर्ट नहीं था, मुकम्मल डेजर्ट नहीं था, इसमें वेजिटेशन थी, इसमें ट्रीज थे, लेकिन ह्यूमंस ने इनको इस एरिया में ट्रीज की कटिंग कर करके, और वहां पर क्योंकि एवरेज रेनफॉल वैसे ही कम था और जो ट्रीज थे पहले से उन ट्रीज को कट करने की वजह से ये वाला एरिया भी डेजर्ट में कन्वर्ट हो गया। तो साउथ जो साइड थी ये सहारा डेजर्ट की, जिनमें साहिल है, तो वो डेजर्टिफिकेशन इंक्रीज होती गई और सदरन एज तक बढ़ती गई, साउथवर्ड स्प्रेड हो गया इसका। द साहिल इज एन एग्जांपल ऑफ द ह्यूमन पॉपुलेशन एक्सीडिंग द कैरिंग कैपेसिटी ऑफ द लैंड। द लॉस ऑफ द प्रोडक्टिविटी ऑफ द इकोसिस्टम इज नियरली इररिवर्सिबल एंड मैसिव फेमाइंस सच एज अकर्ड इन इथियोपिया इन द मिड 1980s आर ट्रेजिक रिजल्ट्स। स्टूडेंट्स ये हमारा आज का लेक्चर यहाँ पर वाइंड अप हो गया, इसको आपने अच्छे तरीके से प्रिपेयर कर लिया।